मैं सुहाना हूँ। हमारे गांव की वो पतली सी गली आज भी मुझे याद है, जहां पहली बार मैंने उसे देखा था। उसका नाम फिरोज था। लंबा कद, हल्की दाढ़ी, गेहुआ रंग और आंखों में ऐसी शरारत जिसे देखकर कोई भी मुस्कुरा दे। मैं रोज शाम को छत पर कपड़े सुखाने जाती थी और वो सामने वाली छत पर खड़ा होकर मोबाइल कान से लगाए बस इधर उधर देखता रहता था। पर उसकी नजरें हमेशा मेरी तरफ ही होती थीं। मैं दिखाती थी जैसे मुझे कुछ पता नहीं, पर दिल की धड़कन हर दिन तेज हो जाती थी। एक दिन हवा बहुत तेज थी। मेरा दुपट्टा उड़कर उसकी छत पर जा गिरा। मैं घबरा गई। तभी वो मुस्कुराते हुए नीचे आया और हमारे दरवाजे पर खड़ा हो गया। ये शायद आपका है। उसने दुपट्टा आगे बढ़ाया। उसकी आवाज सुनकर मेरा दिल जैसे रुक गया। मैंने कांपते हाथों से दुपट्टा लिया और बस इतना कहा, थैंक यू। वो हंस पड़ा। इतना डर क्यों रही हो? मैं कोई चोर नहीं हूं। उस दिन पहली बार मैं भी हंसी थी। फिर धीरे धीरे हमारी बातें शुरू हो गईं। कभी छत से इशारे, कभी गली में हल्की मुस्कान, कभी दुकान जाते समय 2 मिनट की चोरी छुपे बातें। एक रात बिजली चली गई थी। पूरा मोहल्ला अंधेरे में था। मैं छत पर टहल रही थी। तभी सामने से उसकी आवाज आई, सुहाना। मैं चौंकी। हाँ? तुम्हें देखे बिना नींद नहीं आती। मेरे गाल गर्म हो गए। मैंने नीचे देखते हुए कहा, झूठे? सच? और अगर तुम ऐसे ही शर्मा गई ना, तो मैं सच में पागल हो जाऊंगा। उस रात पहली बार मैंने महसूस किया कि कोई मुझे इतना खास समझता है। दिन गुजरते गए। एक शाम हल्की बारिश हो रही थी। मैं छत पर खड़ी थी, भीग रही थी। तभी वो अपनी छत से बोला, बीमार पड़ जाओगी। मैंने कहा, अर्ड क्या करोगे? वो हंसकर बोला, दवा भी दूंगा और खुद ख्याल भी रखूंगा। उसकी ये बात सुनकर दिल पूरी तरह हार गया। कुछ दिनों बाद उसने मुझे गली के मोड़ पर रोका। हाथ में छोटा सा गुलाब था। सुहाना, मैं तुमसे प्यार करता हूं। मेरी सांसें थम गईं। मैं कुछ बोल नहीं पाई, बस मुस्कुराकर गुलाब ले लिया। उसने धीरे से पूछा, मतलब हाय? मैंने शर्माते हुए कहा, इतनी समझ नहीं है क्या तुम्हें? वो जरूर से हंस पड़ा। आज भी जब वो मेरे पास बैठकर मेरा हाथ पकड़ता है तो लगता है वही पहली बारिश है, वही धड़कन है, और मैं आज भी उसी की सुहाना हूं। दोस्तों, ऐसे ही मेरी बहुत सारी कहानियां हैं, इसलिए आप मेरी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे मैं आपको अपनी सच्ची कहानियां सुना सकूं।